हेलो दोस्तों, मैं हूं भरत कुमार और आप देख रहे हैं बंधन स्टूडियो यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज हम बात करते हैं ऑडियो इफ़ेक्ट कहां पे लगते हैं। जो ऑडियो इफ़ेक्ट होते हैं उनका यूज़ कहां पे होता है, कैसे करते हैं और उसकी मदद से आप जो हैं कुछ टाइटल भी क्रिएट कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उन ऑडियो इफ़ेक्ट को कहां पे देकर किस तरह आप अच्छा काम कर सकते हैं, तो वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा और करके दिखाऊंगा। तो ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और ये है मेरा चैनल, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर न्यू अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने क्या करना है कि जैसे कि मैंने कुछ इफ़ेक्ट जो हैं वो मैं आपको दूंगा भी सही। ये ऑडियो इफ़ेक्ट हैं सारे और इनका यूज़ करना भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इनको कैसे यूज़ करना है, पहले तो मैं इनको इंपोर्ट कर लेता हूँ यहाँ पे बिन में। और उसके बाद क्या करना है, जैसे कि मैंने ये एक समझ लें कि मैंने एक पिक्चर ही ले ली है, बैकग्राउंड है, लेकिन ये फ्रेम में पूरा एडजस्ट नहीं हो रहा। तो इसको क्या करना है आपने कि लेआउटर पे क्लिक करना है। आपको पता ही होगा कि इसको फुल पिक्सल कर देना है, जैसे ये है इग्नोर पिक्सल। तो यहाँ पे जैसे आप ओके करेंगे तो ये यहाँ पे फुली फ्रेम में आ जाएगा। और उसके बाद आपने क्या करना है, तो उसके बाद आपने क्या करना है, मैं वैसे आपको दिखा रहा हूँ। मैं ये पीएनजी लगाता हूँ यहाँ पे और एक एवीआई भी और लेता हूँ। तो ये मैंने एक एवीआई ली है और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। तो इसको मैंने इस पे लगा दिया। अब क्या करना है कि इस पे मास्क अप्लाई करना है। और मास्क किधर गया, ये पड़ा, इसको इसके ऊपर लगाना है और मास्क को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसको क्या करना है, हमने एक गोल मास्क लगा देना है, ये देखें। और जो इसकी आउटसाइड कैपेसिटी है उसको ज़ीरो कर देना है। ओके, तो ये आप देखें ये हो गया कट। अब हमने क्या करना है, इस लेयर को, इसको सीक्वेंस वाली वीडियो को नीचे और इसको ऊपर रख देना है। उससे ये होगा कि वो हमने उसको फ्रेम के अंदर एडजस्ट करना है। तो अब मास्क को थोड़ा छोटा करते हैं ताकि उस फ्रेम में एडजस्ट हो जाए। ये देखें, ओके कर देना है। ये देखें वो उसके अंदर एडजस्ट हो गया। अब हमने इसको लेआउटर के ज़रिए वीडियो को भी थोड़ा छोटा करना है। तो ये लेआउटर आ गया और इसको हमने थोड़ा सा छोटा कर देना है ताकि वो वीडियो में हमें परफेक्ट नज़र आए। तो इसलिए थोड़ा सा और छोटा करके इसको थोड़ा इस साइड पे कर दें ताकि वीडियो सेंटर में नज़र आए और उसके बाद ओके कर देना है। तो दोस्तों ये देखें ये इसके अंदर एडजस्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं। अब आपने क्या करना है, इन दोनों को सिलेक्ट करने के बाद एडिट में आना है और यहाँ से ऐड टू बिन में ओके कर देना है और इसको डिलीट कर देना है। और जब आप इधर बिन में आएंगे तो यहाँ पे आपको ये बना हुआ मिलेगा, ड्रैग एंड ड्रॉप जैसे होता है उस तरह से। और इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें और इसको थोड़ा छोटा कर लें। छोटा करने के बाद इसको यहाँ पे साइड में ले आएँ। इस तरह से आप यानी टाइटल वगैरह बहुत सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं। इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें, आपको जहाँ तक चाहिए, जितना बड़ा चाहिए, उसके बाद ओके कर दें। तो ये देखें, ये हो गया। उसके बाद अब आपने क्या करना है, इन इन दोनों की एक कॉपी कर लेनी है। इन दोनों को सिलेक्ट करके यहाँ से आप इसकी कॉपी कर लें और यहाँ से इसको सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे पेस्ट कर दें। तो ये आप देख रहे हैं ये दो एक पार्ट्स बन चुके हैं इसके, एक ये और ये। अब हमारा मेन काम आता है कि हमने ऑडियो इफेक्ट कहाँ पे और कैसे लगाना होता है। ये देखें, सिंपल यहाँ से एक उठाएं, इनके बीच में रखें जहाँ पे आपको ये लगे कि ये यहाँ पे सही है। तो प्ले करके देखें, ये देखें। तो अब आपने क्या करना है, ये लगाने के बाद आपने इसके ऊपर एक एवीआई देनी है।
ये देखें, इसको ही रख लें। ये चीज़ देखें, ये यानी अक्सर आपने देखा होगा ये चेंज हो जाती है इस तरह से कि पहले कुछ और होता है फिर आगे नेक्स्ट कुछ और आ जाता है। तो ये इस हिसाब से ही ऑडियो इफेक्ट लगा के बनाते हैं। ये देखें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको पता लग गया होगा कि ऑडियो इफेक्ट का यूज़ कैसे होता है और किस तरह से हम इनका यूज़ करके क्या कुछ क्रिएट कर सकते हैं और कैसे करते हैं। देखें अभी यानी ये सेम है इसलिए इतना महसूस नहीं हो रहा। जब आप अलग अलग इसमें एवीआई डालेंगे या अलग अलग इनमें बैकग्राउंड डाल के बनाएंगे तो आपको अच्छे से समझ आएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ ही गया होगा। तो दोस्तों ये ऑडियो इफेक्ट मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए हैं, आप वहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और अगर दिल में कोई सवाल है तो वो नीचे कमेंट कर दीजिए। और अभी तक अगर आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो दोस्तों अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई चीज़ के साथ। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखना। थैंक यू सो मच माय ऑल यूट्यूब फ्रेंड्स।